ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੀ ਪੰਸ਼ੀਲ ਇਨਕਲੇਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਵਾਰਦਾਤ ਹੋਈ ਆ ਨਕਲੀ ਸੀਬੀਆਈ ਬਣ ਕੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੁੱਟ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ ਤਾਂ ਉਸੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮੌਜੂਦ ਹੈਗੇ ਆ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹ ਚਾਰ ਨੌਜਵਾਨ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਂਦੇ ਨੇ ਘਰ ਦੀ ਆ ਕੇ ਬੈਲ ਖੜਕਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਸਰਵੰਟ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕੁੱਕ ਹੈਗਾ ਵਾ ਉਹ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਅੰਦਰ ਤੋਂ ਖੋਲਦਾ ਵਾ ਤਾਂ ਉਹ ਸੀਬੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੀਬੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਹਾਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਚ ਕਰਨੀ ਆ ਤਾਂ ਹਾਲਾ ਕਿ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਲਕ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੋਸਤ ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਸਰਵੰਟ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਪੂਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਪੂਰੀ ਵਾਰਦਾਤ ਹੋਏ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰਵੰਟ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਇਸੇ ਕੁੱਕ ਨੇ ਖੋਲਿਆ ਸੀਗਾ ਬਈ ਇਹ ਕੀ ਬਾਤ ਹੋਈ ਥੀ ਕਿਤਨੇ ਵਜੇ ਇਹ ਲੋਗ ਆਏ ਥੇ ਸਰ ਇਹ ਨਾ ਮਤਲਬ 6:30 ਵਜੇ ਦੀ ਬਾਤ ਈ ਮੇਰ ਕੋ ਬੋਲਾ ਅਫੀਸੇ ਆਇਆ ਹੂੰ ਅਫੀਸੇ ਆਇਆ ਹੂੰ ਬੋਲਾ ਮੇਰ ਕੋ मैं दरवाज़ा खोला पीछे आया हूँ बोला दरवाज़ा खोला तो ना एकदम से अचानक से ना चार लोग अंदर आ गए अंदर आके ना मेरे को पकड़ गए तो इधर बैठे इधर बोला मतलब फिर इधर उधर वो लोग छान वान करने लग गए मेरे को मारा मतलब दरवाज़ा खोल बोल के मेरे को मारते ही रह रहे थे मैंने फिर मैंने सर को फिर मैंने जो मैं गेस्ट आए थे मैंने सर को फिर मैंने बोला सर कोई आदमी ऐसा कर रहा है बोला फिर बाद में वो निकले थे बस इतनी ही हुए थे कैसा था उम्र क्या लग रही थी उन्हें? मेरे तो जी एक पचास साल का था बुढ़ा ही था एक मतलब और तो मतलब सीवेल जैसे मेरे का पूरा बन के आए थे मतलब के कपड़े बांधे हुए थे? नहीं नहीं एक एक के पे कपड़े बंधा था और के खुले थे मतलब सीबीआल बन के पूरा बंदूक ये बस इतना ही मैंने देखा था तो आप अंदर काम कर रहा था, था सर मैं खाना बनाने जा रहा था उस टाइम सर के लिए खाना बना दे वो नारे थे मैं खाना बनाने जा रहा था उसी टाइम ये सब हुआ था म, ये मालिक कहाँ थे उस वक्त घर के मालिक तो घर पे थे उधर कोई नहीं थे सर गेस्ट आए बाहर से आए थे गेस्ट आए थे उनके लिए मैं खाना वाना बना रहा था बस मालिक दूसरे घर में रहता मालिक उधर हाईकोर्ट कोर्ट रहते बस तो उसके बाद वो कितने दिन देर घर में रहे वो ज़्यादा देर नहीं रहे मतलब हाथाबाजी हुआ सर अंदर से निकले तो फिर इधर उधर तुम तो लोग सीबीआई रहे तो मैं पुलिस बुलाता हूँ बोला बस इतना ही किया और उसके बाद वो लोग ने फिर दरवाजा सर ने उसे उनके साथ वो किया फिर लड़ने लग गए फिर दरवाजा खोला सर चिल्लाया फिर पब्लिक भी आ गए वो लोग निकल गए सर आ, सर तो दरवाजा बंद था तो फिर ये कुक ने दरवाजा खोला खटखटाया तो मैं दरवाजा खोल के बाहर देखा तो चार बंदे खड़े थे एक ने उन पे रूमाल बांध रखी थी फिर मैं जैसे निकला हम सीबीआई वाले है सी बी आई वाले है धक्का मुक्की करने लगे फिर मैंने बोला अच्छा जी साथ भी आ, मेरे को साथ धक्का मुक्की किया मैं, फिर मैंने बोला जी अच्छा आप सीबीआई से आए तो बैठो हम पुल लोकल पुलिस बुलाते हैं मेरे को लगा कहीं कोई चोरी करने ना आ गया लूट करने ना आ गया तो मुझे मैंने कहा चलो सीबीआई वाले आप तो बैठो मैं लोकल पुलिस बुलाता हूँ फिर मेरे साथ धक्का मुक्की करने लगे फिर धक्का मुक्की किया मेरे को एक साइड किया फिर कमरे के सारे अलमारियां खोलने लगे सारी चीजें चारों तरफ से मतलब जो मिल रहा था सारी चीज उठाने लगे उसके बाद से मैं धीरे से उनसे धक्का मुक्की करते हुए दरवाजे तक आ गया दरवाजा मैंने खोल के जोर जोर से चिनाने लगा कि चोर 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 आ गए फिर आजू बाजू के लोग इकट्ठा हो गए फिर वो भागने लगे फिर वो भाग रिवाल्व निकाल के डराते हुए लोगों को जब रिवाल्व निकाला तो लोग जो थे डर गए फिर वो भग गए अपनी गाड़ी से था, हाँ, था एक मेरा और इसका लड़के का लेके और साथ में अलमारी में पैसे पड़े थे चालीस हजार के आस पास वो लेके चले हाँ, इसी इसी हाँ, गए घर के अंदर था हाँ सारा मतलब सारा चीज जो भी था एक चीज ढूंढ रहे थे कहाँ पे क्या पड़ा सारा चीज चेक किया उन्होंने जो मिल रहा था मतलब उनको ये था कि जो भी है लूट लेके एंट्री उनकी आराम से थी कि वो जैसे प्यार से एंट्री करते हैं आराम से इन्होंने बोला कि हम ऑफिस से आए लड़के से बोला ऑफिस से आए हाथ में रजिस्टर करो पकड़ रखी थी कि हम किसी ऑफिस से आए तो कार्ड कोड भी दिखाया कार्ड कोड नहीं दिखाया था बस उसके पास अंदर घुस के जैसे मार इस, इसको काफी परमिशन उनके पास नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं था लड़की ने वो मतलब देख के की एक सज्जन से हैं पचास साठ साल के दिख रहे थे इसके चक्कर में खोल दिया गेट की कोई के उनका होलिया कैसा था वो कपड़े नॉर्मल ड्रेस जैसे थे वैसी ड्रेस वैसी नहीं ऐसा कोई ड्रेस नहीं था वेल ड्रेस थे सही अच्छे से अच्छी ड्रेस किस पे आए थे वो कुछ देखा आपने बाहर आप लास्ट में हमने कार का नंबर नोट किया स्विफ्ट गाड़ी से आए थे वो स्विफ्ट कार थी उनकी ब्लू कलर की गाड़ी थी उससे आए थे वो और वो रिवाल्वर दिखा के फिर सबको डरा के भाग गए वो मोहल्ले वाले जब इकट्ठे हो गए थे वे तो वो फिर रिवॉल्वर निकाल के जो भी गन गाड़ी था में कोई में भी था कोई पांचवा व्यक्ति भी कि चार ही अंदर तो चार आए थे पांचवा अंदर हमने वो गाड़ी में नहीं देख पाया कोई था कि नहीं वैसे मेरे को लगता है उसमें कोई नहीं था यही चार ही बंदे थे हाँ जी हाँ जी तो तुरंत फिर आपने जो मालिक है उनको कॉल किया हाँ उनको बुलाया मेरे जो दोस्त थे उनको बुलाया फिर हम थाने गए थाने वालों ने बहुत अच्छा कोऑपरेट किया उन्होंने फिर उनको मैंने लेट नाइट तक तो पकड़ लिया था क्या था आगे पुलिस आई थी पुलिस पे उन्होंने फिंगरप्रिंट भी उन्होंने नहीं ऐसा फिंगरप्रिंट वगैरह तो नहीं लिया था मतलब सारी डिटेल कैसे क्या थे सारा उन्होंने किया था बाकी उन्होंने क्या क्या देखा अंदर हमने इतना नहीं देखा सारे चीज तसलासी की थी पुलिस वाले आए थे तो हाँ जी तो अंदर इसी रूम में अलमारी थी उसमें जो हाँ, कैश था हाँ वो भी था ये दरवाजा बंद था इसे इसको भी लात मार रहे थे तोड़ने की कोशिश कर रहे थे ये था, इसको तोड़ने की कोशिश कर रहे हाँ जी हाँ जी ये तोड़ने की कोशिश कर रहे सारी बाकी सारा अलमारी अलमारी इस रूम में जो भी रूम था हर जगह की सारी तलाशी ली एक एक चीज तलाशी ली उन्होंने कुछ मिला नहीं उनको फिर उन्होंने हमारा मोबाइल उठा लिया और वो थोड़े बहुत पैसे थे कौन लोग थे जो पकड़े गए अभी कुछ पता चला अभी ऐसा कुछ पता नहीं चला कौन लोग हैं ਅਭੀ ਐਸਾ ਕੁਝ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚਲਿਆ ਕੌਣ ਲੋਗ ਆ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਵੇਂ ਕੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਆ ਇਸੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਲੁੱਟ ਹੋਈ ਆ ਨਕਲੀ ਸੀਬੀਆਈ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਬਣ ਕੇ ਇਸ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਰ ਨੌਜਵਾਨ ਆਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਇਸੇ ਹੀ ਕਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਕੈਸ਼ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਜਿਹੜਾ ਕੈਸ਼ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਹਾਲਾਂਕਿ ਜੋ ਸੂਤਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਤਿੰਨ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤੇ ਨੇ ਇਹ ਜਲੰਧਰ ਤੋਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਹੋਈ ਆ ਸਵਿਫਟ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸਵਿਫਟ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ ਇਹ ਘਰ ਹੈਗਾ ਵਾ ਪੰਛੀਲ ਇਨਕਲੇਵ ਹੈਗਾ ਵਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਘਰ ਤੋਂ ਇੱਥੋਂ ਐਂਟਰੀ ਹੁੰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਰਵੰਟ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੀਬੀਏ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਹੈਗੇ ਆ ਤਾਂ ਸ਼ੱਕ ਹੋਣ ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ ਅਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲੈਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਉਹ ਹੱਥੋਪਾਈ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਹੱਥੋਪਾਈ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਇਸ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੈਸ਼ ਲੁੱਟ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਨਾਲ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਹਾਲਾਂਕਿ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸੂਤਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਤਿੰਨ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀਆਂ ਕਰ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਅਗਲੀ ਮੁੱਢਲੀ ਜਾਂਚ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕੌਣ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵਾਰਦਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪੁਲਿਸ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਚ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰ ਸਕਦੀ ਆ ਉਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉੱਥੋਂ ਜਿਹੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਇਹ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਆ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਕੁਲਦੀਪ ਦੇ ਨਾਲ ਨਰਿੰਦਰ ਮਹਿੰਦੂ ਜਗਮਨ ਟੀਵੀ ਲੁਧਿਆਣਾ